Hello everyone. Today we will be discussing about compiling and running a C++ program in MS Microsoft's VS Code. Now, as I've told you that this is a very important IDE. So in this regard, we should know that how to run a C++ program in VS Code. So before compiling and running a program, you need to first type your program. As we have discussed, first we type the program. So to start typing, you need an IDE first. So for this, you need to install the VS Code. Now, VS Code has to be installed on your system. It is not available by default, and you can install it by downloading it from its website. As I mentioned in here, we'll be showing you practically how this is done and follow the steps of the wizard, installations wizard. It will be followed in the order that they appear by choosing the appropriate options. Once it is installed, then only you can type your code. So you will be shown a screen and all the extensions that are necessary for after installation in order to run the C++ program, such as installing the basic C++, type C++ in the search bar and click install. We'll be showing how this is done. This is just a brief overview that how the things have to be done so that you can get an overview how the things are done actually. Now, next, we have to install all the appropriate extensions and ensure, because this plus extensions are very helpful while working with VS Code. This enables syntax highlighting, smart completions, hovering, IntelliSense, error checking is enabled. So all this is necessary to make appropriate extensions installed in VS Code. Next, once you have installed VS Code, now the next thing is to install the C++ compiler. As you know that C++ extension does not include the C++ compiler. In VS Code, you have to install the C++ compiler, and we'll be installing the MinJW compiler, which is available from internet, and this is the website from which you can get. Again, you click the download button over there, and from this website you follow the steps of the installation by choosing the appropriate options. You can similarly install C also. So, and there are some other languages that can be installed with the help of MinJW. So you can try this. After you have installed MinJW, ensure that MinJW compiler path is added to your path. Okay, so you have to make that environmental variable settings and all that. You have to add that particular path so that it can be checked that it is installed properly and can work on your computer or system. The next thing, after you have made all the installations of VS Code and MinJW compiler, next is you type the code. And for typing, I will always recommend you first create a folder and create a new file in it, because it helps to organize your code in much better way. So creating a folder, then you add a file by clicking the new file, and any other options you can click a control, and then any shortcuts you can follow. Then after adding all the code to the file, you save that file. Make sure that you are having the appropriate place where you are saving it, and not the default settings from where it, so that you can relocate that file very easily. And the next task is to build the executable file that you need to compile it. For this, you click the terminal, configure default build task, then you can run this particular by clicking terminal run build task. So again, this all options can be done by typing the commands also. So we'll be also discussing how things are done practically and how a program is executed in this particular VS Code and with the MinJW compiler shortly. So for the time being, we'll now switch over to how these things are done in case of VS Code. Thank you. Visual Studio Code on your system, which is very important IDE. Because it is the IDE in which we'll be using and typing most of our C++ programs. So it is not installed in most of the systems. So therefore we have to install it from the internet. So I've opened a web browser and I will be typing VS Code download. This will give me the first link. I will be clicking download VS Code. Now it will display the website, official website of the VS Code, and from here I can download it depending upon my operating system. I will be downloading it for Windows. My downloading process will start. It will take
some time depending upon the internet speed. Once it is being downloaded, as you can see, now it is being downloaded. Now you can stall the installation process of the Visual Code, Visual Studio Code. I accept the agreement. If you can choose your own place where you want to save it. If you want to create a desktop icon, click install. Depending upon the processor, it will take some time. Now, once it is installed, let us wait for a few seconds. Finish. And it will launch VS Code. So now there is important thing that you have to consider, though I have typed the program. This is a C++ extension that is very important, as I discussed earlier. This is important because it has many features along with it, like syntax highlighting, smart completion, hover, error checking enabled. So in order to make sure that all these features are available, you have to install this extension. Now this extension is available in this. It is installed by default. I can uninstall like this to show it to you, and then install. Okay, so this is how. In addition, Code Runner is another important extension that is used when you want to run your code. जब आपने अपना कोड को रन करना है सिर्फ एक सिंगल बटन से, तो एक्टिविटी बार ये जो आपको नजर आ रही है, इसमें आपको एक्सटेंशन पे जाना है और जो जो आपको चाहिए उसको आप इंस्टॉल कर सकते हो. इसी तरह यहाँ पे एक ब्लैक बॉक्स AI बेस्ड और भी एक्सटेंशन है जैसे आपकी रिक्वायरमेंट है. जैसे ये भी एक एक्सटेंशन है, इसको आप प्रेफर कर लें इंस्टॉल करना. इससे आपको बहुत सारे कोड की असिस्टेंस मिल जाती है. बट अगेन ये जो असिस्टेंस है, ये जो बिगनर्स हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इनको अवॉइड करना चाहिए. बिकॉज इसमें फायदा क्या होता है कि अगर आप दो स्लैश डाल के कोई भी लाइन ऑफ कोड, जैसे कोई स्टेटमेंट लिखे कि प्रोग्राम टू एड टू सम नंबर्स, और अगर मुझे चाहिए तो ये कोड प्रोवाइड कर देता है उस पर्टिकुलर लैंग्वेज में जिसे आप करना चाहते हैं. तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इन सी प्लस प्लस या जो भी लिखेंगे तो ये एक कोड का आंसर ही प्रोवाइड कर देता है. बट मेरे हिसाब से जब तक आपको अच्छी तरह प्रोग्रामिंग खुद नहीं आती, आप हेल्प ले सकते हैं, बट आप खुद बनाना सीखें तो ज्यादा बेटर है. तो सबसे पहले हमें यहाँ पे जाके फाइल न्यू पे जाना पड़ेगा और यहाँ पे टेक्स्ट फाइल पे जाना पड़ेगा. यहाँ पे सिलेक्ट लैंग्वेज और यहाँ पे सी प्लस प्लस. अब यहाँ पे हम अपना कोड टाइप कर सकते हैं, जैसे कि हैश इंक्लूड आईओ स्ट्रीम. यहाँ पे डॉट एच लिखने की जरूरत नहीं होती. अगर आप टर्बो पे काम कर रहे हैं तो वहां पे आपको जरूरत पड़ सकती है, यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है. और ये यूजिंग नेम स्पेस, अभी हम इसको डिस्कस करेंगे कि हमारा बेसिक प्रोग्राम का स्ट्रक्चर मैं आपको यहाँ बना के बता रहा हूं. और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लाइन नंबर्स अलोंग आ रहे हैं. और यहाँ पे हम रिटर्न जीरो, क्योंकि हमने इंट रिटर्न टाइप डाली, वो लिख दिया मैंने गलती से जीरो. और ऊपर आप जो भी स्टेटमेंट डालना चाहते हैं, जैसे यहां पे आप कोई मैसेज लिखना चाहते हैं, सिंटेक्स आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए. अभी ये बिगनर लेवल है तो मैं आपको एज्यूम करता हूं, अगर नहीं भी पता तो आप यहां से देख के काम कर सकते हैं. ठीक है, तो यहां पे हमारा ये प्रोग्राम, अब हम इसको सेव करेंगे. तो सेव करने वक्त आपको वो जगह ढूंढनी पड़ेगी. मैंने एक पहले बनाया, मैं उसको ही ओवरराइट कर देता हूं, ऑलरेडी एग्जिस्ट. अब यहां पे आपको एक लाइन आ रही है अंडरलाइन शो करके, बिकॉज आपने वीएस कोड तो इंस्टॉल कर लिया है, बट इस वक्त आपका वो जो कंपाइलर है जो इसको कंपाइल करेगा प्रोग्राम को, वो अभी इंस्टॉल नहीं है. तो इसका हमें कंपाइलर को भी इंस्टॉल करना पड़ेगा. तो इंस्टॉलेशन ऑफ कंपाइलर इज अनदर इंपॉर्टेंट थिंग, तो वो हम करेंगे इसके बाद, ताकि हमारी ये एरर रिमूव हो जाए और उसके बाद हमारा प्रोग्राम चल भी जाए. तो अभी फॉर द टाइमिंग हमने ये इंस्टॉल करना सीखा वीएस कोड. बड़ा इजी है ये, आप अपने सिस्टम्स पे इंस्टॉल करके चेक कर सकते हैं. तो इसके लिए जो स्टेप्स हैं वो हम फॉलो करेंगे. सबसे पहले हम गूगल पे जाके एक वेब ब्राउजर के थ्रू हम मिन जे डब्ल्यू को डाउनलोड करेंगे. जैसे कि यहाँ पे आपने मैंने मिन जे डब्ल्यू सोर्स फॉर्ज लिखा है, इसकी वेबसाइट पे जाएंगे और ये वेबसाइट खुलेगी.
और मुझे यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना होगा। इसके जैसे ही डाउनलोड होता है, ये डिपेंड करेगा आपके कंप्यूटर की स्पीड के ऊपर, इस पे क्लिक कीजिए जैसे ही डाउनलोड होता है। उसके बाद इंस्टॉल बटन पे क्लिक कीजिए। अगर आप चेंज करना चाहते हैं डायरेक्टरी, मैं डिफॉल्ट पे रखूंगा। इंस्टॉलेशन प्रोसेस शुरू हो जाएगा। जैसे ही इंस्टॉलेशन प्रोसेस शुरू होगा, ये कुछ टाइम लेगा डिपेंडिंग आपके कंप्यूटर की स्पीड इंटरनेट की कितनी है और प्रोसेसर की सॉरी स्पीड कितनी है। अब ये डाउनलोड हो चुका है इसलिए ये टाइम लेगा थोड़ा सा। ये इंटरनेट से आपने डाउनलोड किया है, ये MinJW की वेबसाइट से आप डाउनलोड ले रहे हैं। ये अब आपका डाउनलोड हो रहा है, आप कंटिन्यू पे क्लिक करता है। अब यहां पे आपको G++, अगर C इंस्टॉल करनी है तो वो आपको नीचे OBJ C भी करना पड़ेगा, पर इसको मार्क फॉर इंस्टॉलेशन एंड इंस्टॉलेशन अप्लाई चेंजेस और अप्लाई करना पड़ेगा। ये भी कुछ स्टेप लेगा, टाइम लेगा। आप इसके लिए इंस्टॉलेशन में कुछ टाइम ले सकते हैं। और ये सारी फाइल्स एक्सट्रैक्ट कर लेगा जो कि आपके जरूरी हैं MinJW को चलाने के लिए। फाइनली एंड में हम क्लोज बटन क्लिक करेंगे। मैंने ऑटोमेटिकली क्लोज वाला बटन नहीं क्लिक किया, क्लोज हो गया। सो दिस हैज इंस्टॉल्ड। नाउ द नेक्स्ट स्टेप हमें जो करना है कि अपने माय कंप्यूटर पे जाके हमें इसको इंश्योर करना है कि इसका जो हमने MinJW कंपाइलर है उसका पाथ हम अपने कंप्यूटर पे डाल लें। तो PC पे जाके प्रॉपर्टीज और वहां पे एडवांस सिस्टम सेटिंग, ये सिस्टम प्रॉपर्टीज खुलेगा, यहाँ पे जाना है हमें, ठीक है। अब यहाँ पे पाथ पे जाके एडिट करना पड़ेगा और हमें यहाँ पे इसको हम इसमें न्यू क्लिक करेंगे और इसमें हम पाथ डालेंगे जो हमारे MinJW का पाथ है, जैसे हमने यहाँ पे डाला है। और इसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि जिस फोल्डर में हमारा ये MinJW इंस्टॉल किया गया है, आप यहां से एक मिनट कैंसिल करते हैं, पहले वहां पे जाते हैं, उस पाथ को कॉपी कर लेते हैं सी ड्राइव में, MinJW बिन फोल्डर, ठीक है। यहां से इसको कॉपी एज टेक्स्ट, यहाँ पे हमें इसको प्रॉपर्टीज पे जाना है, यहाँ पे एडवांस सिस्टम सेटिंग और यहाँ पे एनवायरमेंटल वेरिएबल्स, ठीक है। यहाँ पे पाथ सिलेक्ट किया, इसमें हमने एडिट किया, इसमें हमने इसको एडिट करके इसको चेंज करना नहीं तो हम न्यू यहाँ पे जाके और इस पाथ को हमने पेस्ट कर दिया। तो यहाँ पे हमने ये पाथ जो हमारा MinJW का है बिन वाला, इसको ओके किया। जैसे ही हम ओके करेंगे, अब हम दोबारा से इसको बंद कर देते हैं, एक बार यहाँ पे सेटिंग देखते हैं। और अब हम यहाँ पे हमने जो इंस्टॉल किया था VGS कोड, हम वहाँ पे जाएंगे। सर मुझे फोल्डर सारे क्रॉस क्लोज विंडो और इसको भी बंद करना चाहिए एक बारी। अब मुझे यहाँ पे इसलिए रीनेम की प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे गए इसको पैक किया और रीनेम अब हम करेंगे। ये चीज़ें छोटी भी मैटर करती हैं यहाँ पे, प्रोग्राम का नाम ठीक है। नाउ लेट मी स्टार्ट विथ VS कोड, यहाँ पे गए हमने ये VS कोड स्टार्ट किया। सो यहाँ पे फाइल कुड नॉट बी फाउंड, कोई बात नहीं, हम इसको ओपन करते हैं। ओपन फाइल, यहाँ से गए हम PC में, PC किसे हम जाएंगे डी ड्राइव में, डी ड्राइव से यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे जो हमने हेलो नाम का ये ओपन किया है, ठीक है। हम यहाँ पे एक टर्मिनल
न्यू टर्मिनल कर लेते हैं। अब हम यहाँ पे लिखेंगे सीडी, पहले हमें डी ड्राइव लिखना पड़ेगा, एंटर। ओके, सीडी जो आपका फोल्डर का नाम है ओके। अब ये देखिए, अब सीडी प्रोग्राम ओके। अब यहाँ पे हमें कमांड लिखनी पड़ेगी जो हमें इस प्रोग्राम को चलाना है। जैसे इस प्रोग्राम का नाम मैंने रखा हुआ है हेलो, तो मुझे उस प्रोग्राम को पहले कंपाइल करना पड़ेगा हेलो, पहले क्योंकि ये मेरा जी प्लस प्लस है तो जी प्लस प्लस लिखना पड़ेगा। उसके बाद मुझे लिखना पड़ेगा हेलो डॉट सी पी पी माइनस ओ, ये जीरो नहीं ओ डालना है। और उसके बाद हमें जो भी है, अगर हम यहीं पे एंटर मार देंगे तो ये कंपाइल हो जाएगा, बट क्योंकि और ए डॉट नॉम की नाम की फाइल बन जाएगी, ठीक है। तो बेटर है कि आप यहाँ पे अपनी खुद का नाम दे दें, जैसे हेलो डॉट ई एक्स जी, ठीक है। अब ये बनने के बाद अब आपको इस प्रोग्राम को रन करना है, तो रन करने के लिए हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन होती है डॉट स्लैश हेलो, और ये देखिए हेलो वर्ल्ड आपका प्रोग्राम आ गया है। इसको एक और तरीका होता है रन करने का, अगर आपका कोड रनर स्टार्ट है तो आप रन कोड पे जाएंगे और हेलो वर्ल्ड यहाँ पे भी आ जाता है। तो ये दो तरीके हैं। नीचे ये टाइम भी बता रहा है कि हमारे पास कितना टाइम आ रहा है, कि ये हमारे पास कितनी देर में ये प्रोग्राम चला है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए, क्योंकि आप बड़े प्रोग्राम बनाएंगे तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंस देगा। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से हमें MinJW को इंस्टॉल करना बहुत जरूरी है, और इसके साथ ही